सनकेन जंगल में फुसफुसाहट और गाने गूंज रहे थे। ऊंचे ऊंचे पेड़ पुराने रखवालों जैसे खड़े थे, उनकी डालियां आसमान को छूती थीं। छोटी छोटी नदियां पत्थरों पर नाचती थीं और रंग बिरंगे पंछी हवा में गाने भरते थे। और उसके बाल सुनहरी आग जैसे थे। उसकी दहाड़ से पूरा जंगल किसी शक के राजा था। शेरू के राज में जिंदगी का सबको पता था कि क्या होगा। जानवरों को उसके शिकार करने की जगह और समय पता था। वे सावधानी से रहते थे, हमेशा चौकन्ने। फिर भी जंगल उनका घर था और शेरू उसके पुराने गीत का एक हिस्सा था। लेकिन यह तालमेल बड़ा नाजुक था और शेरू की मौजूदगी उसकी असली ताकत की लगातार याद दिलाती थी। एक सुबह जंगल में एकदम सन्नाटा था। पंछी गा नहीं रहे थे, बंदर भी चुप थे। हवा में एक भारी खामोशी छाई हुई थी। फिर शेरू की दहाड़ ने खामोशी को चीर दिया, पहले से भी ज्यादा ऊंची और हुक्म देने वाली। एक खबर फैल गई। शेरू ने एक नया रूल बनाया था। वो शिकार करके थक गया था और उसने हुक्म दिया कि रोज एक जानवर खुद आकर उसका खाना बनेगा। अगर कोई जानवर नहीं आया तो वो गुस्से में तबाही मचा देगा। पूरे जंगल में डर फैल गया। रोज एक की कुर्बानी की बात सोचकर ही हर जानवर का दिल कांप जाता था। जंगल एक जाल जैसा लगने लगा था। डर ने उनकी जिंदगी पर अपना साया डाल दिया था। हरा भरा जंगल अब फीका फीका लगने लगा था। शेरू की इस जालिम मांग से उनकी दुनिया टूटने का खतरा था। बंदरों में एक मिको रहता था, जो बहुत चालाक और तेज नजर वाला था। उसने देखा कि शेरू के रूल से कितना डर फैल गया है और समझ गया कि कुछ तो करना ही पड़ेगा। मिको ने शेरू की ताकत और उसके घमंड के बारे में सोचा। उसके दिमाग में एक आइडिया आया, एक बड़ा हिम्मत। मिको कांपते हुए बोला, महाराज, एक बड़ा जानवर चुना गया था, पर एक दूसरे शेर ने उसे छीन लिया और बोला कि वही नया किंग है। शेरू के कान खड़े हो गए। कहां है ये शेर? मिको ने बताया, वो जानवर को ले गया और आपकी बेइज्जती भी की। शेरू की आंखें गुस्से से लाल हो गईं। दूसरा किंग? इम्पॉसिबल, मुझे उसके पास ले चलो। मिको ने अपनी छोटी सी मुस्कान छिपाई। उसके प्लान का पहला हिस्सा काम कर गया था। शेरू, जो गुस्से में अंधा हो रहा था, मिको के पीछे पीछे चल दिया। वो उस चैलेंजर का सामना करने के लिए बेचैन था। मिको शेरू को एक पुराने गहरे कुएं के पास ले गया। वो नीचे है, मिको फुसफुसाया। शेरू ने कुएं में झांका तो उसे अपनी ही परछाई दिखी। तुम्हारी ये हिम्मत कि मुझे चैलेंज करो? शेरू दहाड़ा। गुस्से से भरकर शेरू कुएं में कूद पड़ा। जोर से छपाक की आवाज आई। शेरू पानी में हाथ पैर मारने लगा, पर बाहर नहीं निकल पाया। मिको ने किनारे से झांक कर देखा। वो जानता था कि शेरू अब नहीं बच सकता। जंगल से जोर जोर से खुशी की आवाजें आने लगी। सारे जानवर खुशी से झूम उठे। वे शेरू के जुल्म से आजाद हो गए थे। जंगल एक बार फिर खुशियों भरी आवाजों से गूंज उठा। उन्होंने एक बहुत जरूरी सबक सीखा। अक्ल और होशियारी से बड़ी ताकत को भी हराया जा सकता है। वे समझ गए कि अक्ल बड़ी भैंस से